वेलकम भाइयों, मैं शाहरुख मैकेनिक। और मैं आज आपको बताऊंगा वरना। वरना है हमारे पास पेट्रोल 2007 मॉडल गाड़ी है। इसका हमको सस्पेंशन करना है पूरा कंप्लीट। हमने इसको पूरी तरीके से खोल ली है। ये देखो, मैं पूरा सस्पेंशन इसका खोल लिया है। तो इसका सामान भी आ चुका है हमारे पास में। ये वरना है, ये गाड़ी है हमारी। और ये इसका पूरा सामान आ चुका है। ये बुश हमने इसमें इंस्टॉल कर दिए हैं, बेरिंग कर दिए हैं। ये भी आ गए हमारे पास में इसमें। ये पूरा सामान इसका। ये फैन इसका हमारे पास में इसका टूटा हुआ था। पूरी मेजर सर्विस हो रही है इसकी। पूरा ये सॉकर वगैरह भी नए डालना है इसमें, है ना। बढ़िया से सस्पेंशन हो जाएगा फिर इसका। ठीक है भाइयों, तब तक के लिए थैंक यू।